as well in making India Atmanirbhar as far as photovoltaic cell is concerned, because photovoltaic cell is something that India is importing as of now in large numbers. So how can the imports be reduced? That will be the focus of the government. Second important aspect is that how can the students who are studying over there in the PDP university can be provided with the innovation and of course research and innovation platform. So the center of excellence as far as water is concerned, that will be inaugurated by Prime Minister Narendra Modi. And second important aspect is the research center and innovation and incubation center. Now innovation and incubation center is a need of the hour as far as startups of our countries are concerned, because there are a lot of startups in our country related to even to the petroleum sector and to various other sectors. The focus is as to how can whatever they're innovating as of now, how can they primarily get a platform so that they can innovate, and whatever their innovation is, how can they can be incubated so that they get mature hands, mature platform as far as their product or solutions are concerned. So in that aspect, it will be a very much important development when Prime Minister Narendra Modi today addresses the 8th convocation of PDPU in Gujarat primarily, and this is why video conferencing. But the idea of Prime Minister Narendra Modi will of course be giving giving mantra to these youngsters as to how can they contribute in New India, as to how can they contribute as far as innovation and research is concerned, as to how can they innovate as far as the petroleum and energy sector is concerned. Okay, you spoke about three things. So the Prime Minister is also going to inaugurate something called a Translational Research Center. What is that? Because that's pretty intriguing. If you have more details on that particular inauguration, what exactly is that? Well, as far as the Translational Research Center is concerned, and of course, the sports complex is also concerned. So Prime Minister Narendra Modi is inaugurating these two centers as well. So talking about the Translational Research Center, it primarily provides the research platform to the youngsters who are already studying in the PDPU University. So the idea behind the Translational Research Center is that whatever the student is doing research, how can they get hands-on experience as far as labs are concerned? How can they, whatever they're theoretically, innovating their research papers are concerned, how can they bring it to the table as far as labs are concerned, as far as experimental aspect is concerned? So that lab primarily, or the Translational Research Center primarily focuses on that part, as to how can more research can be done, hands-on experience can be provided to the students. So that is the main focus area. Important aspect is also sports. We have seen that earlier also Prime Minister Narendra Modi, while inaugurating or participating in convocation ceremony earlier also, he has also focused on sports aspect of the youngsters, because it is the youth of our country that needs to be fit. And when the PDPU today gets a state of the art and a modern sports center as well, the sports center will ensure that the students who are studying in the PDPU university can also participate in the sports activities. So this sports complex will also be provided to the students of PDPU university. This fact that PDPU is known, when we talk about Gujarat, it is one of the best universities as far as Gujarat is concerned, and of course in the Asian region is concerned, because it is related to the energy sector. So yes, it is one of the best universities as far as the energy sector is concerned. But apart from energy, how can the students of PDPU university can focus more on research work, innovation part, and of course they can contribute as far as innovations are concerned. That is the focus area of today's inauguration project as well. And of course the sports center will also add to the students' fitness program as well, because yes, PDPU university also focuses on the sports aspect as well. A lot of sports activity also do take place as far as PDPU university is concerned. So it's a holistic approach as far as the developmental projects are concerned when Prime Minister Narendra Modi will be addressing this convocation ceremony of the PDPU. Okay, also when you talk about when we talk about this this incubation lab where newer things will be developed, we also got the Atal Tinkering Lab that exists. Atal Tinkering Lab had something called a game development module that used to exist, where you could tinker from home, where you could create big games that could be taken over to the next stage. Do you feel that this particular petroleum university, since it's a petroleum university, do they deal in something something on those lines, or are they purely looking at something that could be more beneficial to the energy sector and sticking to those sectors that they cater to? So Anil, the idea of the incubation lab is that as to how can mature
mentoring can be done of the students. How can mentoring of the students whose projects or solutions are primarily in very immature stage? So how can they can be provided with hands-on experience, and how can they be groomed further so that their product or innovation or solutions get industrial perspective as well, and they can be included in the industries going forward? So that is the basic idea of incubation center. There are various incubation center in our country, but incubation and research center or incubation and innovation center specifically related to energy sector are not very much high in number. Today India is looking for energy mix as of now. We have seen that in last many years, we have seen that how various modes of fuel or energy is being explored by the government as well. When we talk about blending of ethanol, when we talk about biofuels, all this is something that is part of the energy mix. Now today there are experiments going on as far as hydrogen is concerned, hydrogen fuel is concerned, or as to hydrogen, how can hydrogen mix be created. So all these are some of the subsets as far as energy is concerned. Petroleum is not only the aspect as far as energy is concerned. Today India is looking for various energy mix. Apart from green and renewable sources of energy, what are the various modes of innovation that can be incorporated as far as today's energy sector is concerned, be it blending of ethanol, be it the hydrogen sector. So how can various modes can be brought together so that we can innovate the cost efficient fuel for our country? And of course, how can pollution be kept under control? How can green modes and green and clean fuel can be innovated? So that is the aspect of this research, innovation and incubation center, whereby students do research as far as energy sector is concerned, and incubation center to help these students getting a mature hands as far as mentoring is concerned by the industry experts, by the academicians, by the researchers, so that their innovative ideas get the industry's hands-on experience, and industry do take their projects. And of course, placement is one of the biggest aspects. So when incubation centers are involved, they also ensure that these students who are innovating or doing research for any particular sector, they do get a industry connect as well. So in this way, the incubation center plays an important role. You mentioned about Atal Tinkering Lab. It's a fantastic initiative by the government of India, which ensures that innovation and research becomes part of life of the students right from the schooling time. So if you look at today, even in the school, there are various Atal Tinkering Labs in various schools, which ensures that the lab environment can be provided to the students, so that whatever research and innovation they are doing, they can be connected with the industries, and they can innovate for the country as well. Looking at the needs of the industries, looking at the need of the society, the students can also innovate and do research in that aspect. So yes, today the PDPU Research, Innovation and Incubation Center is one of that important projects that Prime Minister Narendra Modi will be inaugurating today. Why I asked you about that particular that particular aspect of gaming is that because this particular petroleum university also does programs in the domains of science, technology, management as well as humanity. So that's why I asked you the pertinent question related to that. But having said that, now when you look at 2600 students getting their degrees, getting their convocation to the degrees or diplomas, what kind of an experience is going to be for the students, especially in this new normal that we are all staying, where a convocation ceremony is something like a most memorable day of your life, if you're going to these kind of universities, and on that day everything is happening virtually. So how are students accepting the new normal, and how are they excited about this particular event today? Well, this will be one of the best experiences as well for Prime Minister Narendra Modi as well, because earlier Prime Minister Narendra Modi has physically attended the PDPU universities ceremonies, and we know this fact that when the PDPU university was opened, at that time Prime Minister Narendra Modi was the Chief Minister of Gujarat. True. So yes, this university, which is focusing on the energy aspect of our country, is very close to the heart of Prime Minister Narendra Modi, because when Prime Minister Modi, he was the Chief Minister of Gujarat, his focus was primarily on the solar sector, the solar energy. So yes, and a lot of development work, a lot of projects with international tie-ups were being carried out as far as Gujarat is concerned in the field or in the sector of solar energy specifically, and the renewable sources of energy. And the PDPU, earlier also Prime Minister Narendra Modi has attended the functions of the PDPU. So this shows that today when Prime Minister Narendra Modi
attends this ceremony via virtual mode. This also shows that Prime Minister Narendra Modi has attended both the physical ceremony as well, and of course the online ceremony or the virtual ceremony that we have seen. But yes, the new normal is virtual ceremony going forward. Various multilateral platforms, various bilateral summits, various big events and seminars are today being carried out virtually. And we have seen various out-of-the-box ideas coming out from various universities as well. Earlier, we have seen that the IIT Bombay created digital avatars as far as the convocation ceremony is concerned. Now, this was one of the finest examples that India has given to the entire world as to how can convocation ceremony can be done. So, without physically visiting the university campus, the students actually, you know, did a convocation ceremony where they were in a position to visit their entire college or university campus. They were given a virtual tour of that campus, and of course, the digital avatars of the students who were getting the certificates or the degrees, their virtual avatars or digital avatars were also created by IIT Bombay. This was one of the finest example that India has given so far. And Prime Minister Narendra Modi has time and again reiterated this fact that more innovation needs to be done as far as the new normal is concerned. On various international platforms, Prime Minister Narendra Modi has addressed and reiterated this fact that how can digital infrastructure can be... Well, let's go across live now to Prime Minister Narendra Modi as he's all set to address the 8th convocation of the Pandit Deen Dayal Petroleum University through video conferencing. Let's cut across live. Most respected and most respected visionary and our lokpriya Prime Minister of India, Shri Narendra Bhai Modi ji, Namaskar. It is a great honor for me to welcome you on behalf of the entire PDPU community to the 8th convocation of our beloved university. PDPU is a child of your vision to make India Atmanirbhar in energy education and research. You envisage that Gujarat should have a world-class energy university. Today, we are proud to report to you that in just 14 years, PDPU is ranked among India's top 25 innovative institutions. This has been possible only because we have received your blessings, your support, and your guidance at every step of this exciting journey. We assure you that after national rankings, PDPU will earn a place in the global rankings. Today, we give you another assurance. PDPU is ever ready to be at the service of the nation at a time when your energetic and visionary leadership is steering a new India to become a global superpower in green and clean energy. Honorable Prime Minister, may I now request you to unveil the new facilities of PDPU. Pandit Deen Dayal Petroleum University is honored to have new facilities inaugurated. Pandit Deen Dayal Petroleum University is honored to have new facilities inaugurated by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi. 45 megawatt production of monocrystalline solar photovoltaic panel. This production line will demonstrate the process of cell to panel integration, lamination and EL testing. This will be the first demonstration of manufacturing capability of 45 megawatt SPV modules through Academia Government Partnership.
This infrastructure will directly execute capacity building programs in the area of technology development, production management and finance management for solar production and will showcase benchmarking for the best practices in the domain. This facility will boost job opportunities in production sector and also increase research and innovation footprints for indigenous technology in promoting Make in India and Startup India initiatives. EDPU Innovation and Incubation Center. EDPU Innovation and Incubation Center is recognized as Nodal Institute by the Government of Gujarat and Technology Business Incubator by Department of Science and Technology, Government of India. Presently, the center has filed 50 plus IPRs, incubated 100 plus startups, and raised rupees 6 plus crore of funds to support them. IIC is ranked in the category of top 25 incubator under Atal Innovation and Incubation Ranking 2020. The center offers a favorable ecosystem to enhance the innovation capacity of these startups, enable SMEs and MSMEs to create path-breaking technology-based products and markets, augmenting job creation and strengthening the clarion call of Vocal for Local. Sports Complex. To contribute to the Swasth Bharat Abhiyan, PDPU has developed an ultra-modern sports complex to develop a healthy individual, a healthy family and a healthy society with a power of endurance, discipline and teamwork. With the generous support of Sports Authority of Gujarat under the Urban Infrastructure Scheme, the center is developed over 15 acres and provides all indoor and outdoor sports infrastructure facilitated by expert coaches. The PDPU Sports Complex will open up for state and national talents without any cost. Indo-EU Bilateral Project under Horizon 2020, India H2O for industrial waste and desalination. PDPU, in response to the United Nations call for sustainable development goals for clean water and sanitation, will design, develop and demonstrate high recovery, low cost water treatment systems for sucking groundwater and wastewater with the support from European Union under Horizon 2020. Pilot small scale 5,000 to 50,000 litre per day, rurally relevant, low-cost systems for brackish groundwater treatment provides safe drinking water at costs below 30 rupees per 1,000 litres, reaffirming PDPU vision of contributing to the societal impact. Translational Research Centre. Translational Research Centre, a 50 crore multi-storey facility, will be the hub for effective translational of research and innovative ideas into sustainable solutions in the areas of energy, health, water and climate change. TREC will facilitate multidisciplinary interactions pertaining to all the 9 verticals of Industry 4.0, namely augmented and virtual reality, additive manufacturing, artificial intelligence, industrial IoT, big data, cyber physical systems, cyber security, data science and nanotechnology. Prime Minister Shri Narendra Bhai Modi ji, it is now my proud privilege to request you to deliver the convocation address. All of us are eagerly waiting to be inspired and guided by your leadership. Namaste. Gujarat ma navu varsh etle sauthi pehla to સૌ ગુજરાતવાસીઓને નવા વર્ષની અનેક અનેક શુભકામનાઓ. ગુજરાત કે મુખ્યમંત્રી શ્રી વિજય રૂપાણીજી, પંડિત દીનદયાલ ઉપાધ્યાય પેટ્રોલિયમ યુનિવર્સિટી બોર્ડ ઓફ ગવર્નન્સ કે ચેરમેન શ્રી મુકેશ અંબાણીજી, સ્ટેન્ડિંગ કમિટી કે ચેરમેન શ્રીમાન ડી રાજગોપાલનજી, डायरेक्टर जनरल प्रोफेसर एस सुंदर मनोहरन जी, फैकल्टी मेंबर्स, पेरेंट्स और मेरे सभी युवा साथियों, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पेट्रोलियम यूनिवर्सिटी के 8वें कॉन्वोकेशन के अवसर पर आप सभी को
बहुत बहुत बधाई। जो साथी आज ग्रेजुएट हो रहे हैं उनको और उनके माता पिता को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज देश को आप जैसे इंडस्ट्री रेडी ग्रेजुएट्स मिल रहे हैं, आपको बधाई आपके परिश्रम के लिए। आपने जो इस यूनिवर्सिटी में सीखा है उसके लिए और शुभकामनाएं नेशन बिल्डिंग के जिस बड़े लक्ष्य को लेकर आज आप यहां से प्रस्थान कर रहे हैं, उस नई मंजिल के लिए, नए सफर के लिए। मुझे विश्वास है कि आप अपनी स्किल, अपने टैलेंट, अपने प्रोफेशनलिज्म से आत्मनिर्भर भारत की बड़ी ताकत बन के उभरेंगे। आज पीडीपीयू में जुड़े 5 अलग अलग प्रोजेक्ट का भी उद्घाटन और शिलान्यास हुआ है। ये नई सुविधाएं पीडीपीयू को देश के एनर्जी सेक्टर का ही नहीं बल्कि प्रोफेशनल एजुकेशन, स्किल डेवलपमेंट और स्टार्टअप इकोसिस्टम का एक अहम सेंटर बनाने वाली है। साथियों, मैं बहुत शुरुआत काल से इस यूनिवर्सिटी के प्रोजेक्ट से जुड़ा रहा और इसलिए मुझे ये देखकर बहुत खुशी होती है कि आज पीडीपीयू देश नहीं बल्कि विश्व में भी अपनी एक जगह बना रहा है, अपनी एक पहचान दर्ज करा रहा है। मैं आज यहां चीफ गेस्ट के तौर पर नहीं, और कभी मुझे जब गुजरात में गेस्ट शब्द आता है तो थोड़ा अटपटा लगता है, और इसलिए मैं चीफ गेस्ट के तौर पर नहीं बल्कि आपके इस महान संकल्प का जो परिवार है उस परिवार के एक सदस्य के तौर पर आपके बीच आया। और मुझे ये देखकर बहुत गर्व होता है कि यूनिवर्सिटी अपने समय से बहुत आगे चल रही है। एक समय था जब लोग सवाल उठाते थे कि इस तरह की यूनिवर्सिटी कितना आगे बढ़ पाएगी, लेकिन यहां के स्टूडेंट्स ने, फैकल्टी मेंबर्स ने, यहां से निकले प्रोफेशनल्स ने अपने कर्तृत्व से इन सारे सवालों के जवाब दे दिए। बीते 1.5 दशक में पीडीपीयू ने पेट्रोलियम सेक्टर के साथ साथ पूरे एनर्जी स्पेक्ट्रम और अन्य क्षेत्रों में भी अपना विस्तार किया है, और पीडीपीयू की प्रगति देखते हुए आज मैं गुजरात सरकार को भी अनुरोध करता हूं कि जब मैं इस काम पर शुरू में सोच रहा था तब मेरे मन में था कि पेट्रोलियम यूनिवर्सिटी, क्योंकि गुजरात पेट्रोलियम क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहता था, लेकिन अब जिस प्रकार से देश और दुनिया की रिक्वायरमेंट है, जिस प्रकार से इस यूनिवर्सिटी ने अपना रूप लिया है, मैं गुजरात सरकार से आग्रह करूंगा कि कानून में अगर आवश्यक हो तो परिवर्तन करके इसको सिर्फ पेट्रोलियम यूनिवर्सिटी के बजाय, अच्छा होगा अब इसको हम एक एनर्जी यूनिवर्सिटी के रूप में कन्वर्ट करें उसका नाम, क्योंकि उसका रूप दायरा बहुत विस्तार होने वाला है।
और आप लोगों ने इतने कम समय में जो कमाया है, जो देश को दिया है, शायद एनर्जी यूनिवर्सिटी इसका विस्तार बहुत बड़ा लाभकर्ता देश को होगा। पेट्रोलियम यूनिवर्सिटी कल्पना मेरी ही थी और आज मेरी ही कल्पना का विस्तार करते हुए मैं पेट्रोलियम की जगह पे पूरा एनर्जी सेक्टर को इसके साथ जोड़ने के लिए आपसे आग्रह कर रहा हूं। आप लोग विचार कीजिए, अगर ठीक लगता है मेरा सुझाव तो उस पर देखिए। यहां स्थापित होने जा रहे 45 मेगावाट का सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हो या सेंटर ऑफ एक्सलेंस ऑन वाटर टेक्नोलॉजी, देश के लिए पीडब्ल्यूपीयू के लार्जर विजन को भी ये प्रकट करता है। साथियों, आज आप ऐसे समय में इंडस्ट्री में कदम रख रहे हैं, यूनिवर्सिटी से निकल करके इंडस्ट्री की तरफ बढ़ रहे हैं, जब पैंडेमिक के चलते पूरी दुनिया के एनर्जी सेक्टर में भी बड़े बदलाव हो रहे हैं। ऐसे में आज भारत में एनर्जी सेक्टर में ग्रोथ की, एंटरप्राइज स्पिरिट की, एम्प्लॉयमेंट की असीम संभावनाएं हैं। यानी आप सभी सही समय पर सही सेक्टर में पहुंचे हैं। इस दशक में सिर्फ ऑयल एंड गैस सेक्टर में ही लाखों करोड़ रुपए का निवेश होने वाला है, इसलिए आपके लिए रिसर्च से लेकर मैन्युफैक्चरिंग तक अवसर ही अवसर ही अवसर है। साथियों, आज देश अपने कार्बन फुटप्रिंट की 30 से 35% तक कम करने का लक्ष्य लेकर के आगे बढ़ रहा है। दुनिया के सामने जब ये बात लेकर के मैं गया, दुनिया को अचरज था, क्या भारत ये कर सकता है? प्रयास ये है कि इस दशक में अपनी ऊर्जा जरूरतों में नेचुरल गैस की हिस्सेदारी को हम 4 गुना तक बढ़ाएंगे। देश की ऑयल रिफाइनिंग कैपेसिटी को भी आने वाले 5 सालों में करीब करीब 2 गुना करने के लिए काम किया जा रहा है। इसमें भी आप सभी के लिए अनेक अनेक संभावनाएं हैं। देश की एनर्जी सिक्योरिटी से जुड़े स्टार्टअप इकोसिस्टम को मजबूत करने के लिए भी लगातार काम हो रहा है। इस सेक्टर के आप जैसे स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स के लिए एक विशेष फंड भी बनाया गया है। अगर आपके पास भी कोई आइडिया हो, कोई प्रोडक्ट हो या कोई कंसेप्ट हो जिसे आप इंक्यूबेट करना चाहते हैं, तो ये फंड आपके लिए एक बेहतरीन अवसर भी है, एक सरकार की तरफ से तोहफा भी है। वैसे मुझे एहसास है कि आज जब मैं आपसे ये बातें कर रहा हूं तो थोड़ी चिंता भी होगी। आप सोच रहे होंगे कि कोरोना का समय है, पता नहीं कब सब ठीक होगा, और इनमें से आपके मन में जो चिंताएं आती हैं वो स्वाभाविक भी हैं। एक ऐसे समय में ग्रेजुएट होना, जब पूरी दुनिया इतने बड़े संकट से जूझ रही है, ये कोई आसान बात नहीं है। लेकिन याद रखिए,
आपकी ताकत, आपकी क्षमताएं इन चुनौतियों से भी कहीं ज्यादा बड़ी हैं। इस विश्वास को कभी खोना मत। प्रॉब्लम्स क्या है, इससे ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि आपका पर्पज क्या है, आपके प्रेफरेंसेस क्या है और आपका प्लान क्या है। और इसलिए ये जरूरी है कि आपके पास एक पर्पज हो, प्रेफरेंसेस तय हो और उसके लिए बहुत ही परफेक्ट प्लान भी हो। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप अपने जीवन में पहली बार किसी कठिनाई का सामना कर रहे होंगे, ऐसा भी नहीं है कि ये चुनौती भी आखिरी चुनौती होगी, ऐसा नहीं है कि सफल व्यक्तियों के पास समस्याएं नहीं होती। लेकिन जो चुनौतियों को स्वीकार करता है, जो चुनौतियों का मुकाबला करता है, जो चुनौतियों को हराता है, समस्याओं का समाधान करता है, आखिर जिंदगी में वो ही सफल होता है। कोई भी सफल व्यक्ति देख लीजिए, हर कोई चुनौतियों से मुकाबला करते ही चल पड़ा है। साथियों, अगर आप 100 वर्ष पहले के समय को याद करेंगे, और मैं चाहता हूं कि आज मेरे देश के नौजवान उस कालखंड को याद करें 100 साल पहले, आज हम 2020 में हैं। सोच लीजिए 1920 में जो आपकी उम्र का था, या 1920 में जो आपकी उम्र का था, आप आज 2020 में उस उम्र के हैं। 1920 में जो आपकी उम्र का था उसके सपने क्या थे, 1920 में जो आपकी उम्र का था उसका जज्बा क्या था, उसकी सोच क्या थी। जरा 100 साल पुराने इतिहास पर नजर करें, याद करेंगे तो 1920 से शुरू हुआ समय भारत की आजादी के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहा। वैसे तो आजादी की लड़ाई गुलामी के कालखंड में कोई साल ऐसा नहीं, कोई इलाका नहीं कि आजादी का जंग लड़ा न गया हो। 1857 का जंग, स्वातंत्र संग्राम एक विशेष टर्निंग पॉइंट बना। लेकिन 1920 से लेकर के 1947 का जो समय था वो बिल्कुल ही अलग था। हमें इस दौर में इतनी घटनाएं दिखती है, देश के हर कोने में, हर क्षेत्र में, हर वर्ग में, यानी पूरे देश का बच्चा बच्चा, हर तबके के व्यक्ति, गांव हो, शहर हो, पढ़े लिखे हो, अनपढ़ हो, अमीर हो, गरीब हो, हर कोई आजादी के जंग का सिपाही बन गया था। लोग एकजुट हो गए थे, खुद के जीवन के सपनों को लोगों ने आहूत कर दिया था और संकल्प लिया था आजादी का। और हमने देखा है कि 1920 से 1947 तक की जो युवा पीढ़ी थी, जिन्होंने अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था, आज कई बार हमें तब की युवा पीढ़ी से ईर्ष्या भी होती है। कभी मन में होता होगा, काश मेरा जन्म भी 1920 और 1947 के कालखंड में होता, मैं भी देश के लिए भगत सिंह बनकर के चल पड़ा होता। यह आपके मन में भी होता होगा। लेकिन दोस्तों, हमें उस समय देश के लिए मरने का मौका नहीं मिला, आज हमें देश के लिए जीने का मौका मिला है। उस समय के नौजवान भी अपना सब कुछ देश के लिए अर्पित करके, सिर्फ एक लक्ष्य के लिए
काम कर रहे थे। और लक्ष्य क्या था? एक ही लक्ष्य था, भारत की आजादी, मां भारती को गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराना। और उसमें कई धाराएं थी, अलग अलग विचार को लेकर लोग थे, लेकिन सब धाराएं एक ही दिशा में चल रही थी, और वो दिशा थी मां भारती की आजादी। चाहे महात्मा गांधी का नेतृत्व हो, चाहे सुभाष बाबू का नेतृत्व हो, चाहे भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु का नेतृत्व हो, चाहे वीर सावरकर का नेतृत्व हो, हर कोई, धाराएं अलग अलग होंगी, मार्ग अलग होंगे, रास्ते अलग होंगे, लेकिन मंजिल एक थी, मां भारती की आजादी। कश्मीर से लेकर के काला पानी तक, हर काल कोठरी में, हर फांसी के फंदे पर से एक ही आवाज उठती थी, दीवारें एक ही बातों से गूंजती थी, फांसी की रस्सियां एक ही बात से सुशोभित होती थी, और वो नारा होता था, वो संकल्प होता था, वो जीवन की श्रद्धा होती थी, मां भारती की आजादी। मेरे नौजवान साथियों, आज हम उस दौर में नहीं है, लेकिन आज भी मातृभूमि की सेवा का अवसर वैसा ही है। अगर उस समय नौजवानों ने अपनी जवानी आजादी के लिए खपाई, तो हम आत्मनिर्भर भारत के लिए जीना सीख सकते हैं, जी करके दिखा सकते हैं। आज हमें आत्मनिर्भर भारत के लिए खुद ही एक आंदोलन बन जाना है, एक आंदोलन का सिपाही बनना है, एक आंदोलन का नेतृत्व करना है। आज हमें आत्मनिर्भर भारत के लिए हर हिंदुस्तानी को, और खास करके मेरे नौजवान साथियों, आपसे मेरी अपेक्षा है, हमें अपने आप को खपाना है। आज का भारत परिवर्तन के एक बड़े दौर से गुजर रहा है। आपके पास वर्तमान के साथ ही भविष्य के भारत का निर्माण करने की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। आप सोचिए, कैसे गोल्डन पीरियड में हैं आप, शायद आपने भी नहीं सोचा होगा। भारत की स्वतंत्रता के 75 वर्ष 2022 में हो रहे हैं, और भारत की आजादी के 100 साल 1947 में हो रहे हैं। मतलब कि ये 25 साल आपके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण साल है, देश के 25 महत्वपूर्ण साल और आपके 25 महत्वपूर्ण वर्ष एक साथ है, इन ट्यून है। ऐसा सौभाग्य शायद ही किसी को मिलेगा जो आपको मिला है। आप देखिए, जीवन में वही लोग सफल होते हैं, वही लोग कुछ कर दिखाते हैं, जिनके जीवन में सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी का भाव होता है। सफलता की सबसे बड़ी शुरुआत, उसकी कुंजी सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और कभी बारीकी से आप देखोगे, जो विफल होते हैं उनके जीवन की तरफ देखोगे, आपके दोस्तों की तरफ देखोगे, तो उसका कारण हो उनके मन में हमेशा सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी के बजाय सेंस ऑफ बर्डन, इसके बोझ के नीचे दबे हुए रहते हैं। यार क्या करूं, एग्जाम आ रही है, यार क्या करूं, जल्दी जाना, हर बार बर्डन, हर बार बर्डन। देखिए दोस्तों, सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी का भाव व्यक्ति के जीवन में सेंस ऑफ अपॉर्चुनिटी को भी जन्म देता है। उसको रास्ते में कभी रुकावट नहीं, बल्कि अवसर ही अवसर दिखते हैं।
सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी व्यक्ति के पर्पस ऑफ लाइफ के साथ ट्यून्ड हो, उनके बीच में कॉन्ट्राडिक्शन नहीं होना चाहिए, उनके बीच में संघर्ष नहीं होना चाहिए। सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी और पर्पस ऑफ लाइफ दो ऐसी पटरियां हैं जिन पर आपके संकल्पों की गाड़ी बहुत तेजी से दौड़ सकती है। मेरा आपसे आग्रह है कि अपने भीतर एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी को जरूर बनाए रखिएगा। ये सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी देश के लिए हो, देश की जरूरतों को पूरा करने के लिए हो। आज देश अनेक सेक्टर्स में तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। साथियों, इच्छाओं के अंबार से संकल्प की शक्ति अपरंपार होती है। करने को बहुत कुछ है, देश के लिए पाने को बहुत कुछ है, पर आपका संकल्प, आपके लक्ष्य फ्रेगमेंटेड नहीं होने चाहिए, टुकड़ों में बिखरे पड़े नहीं होने चाहिए। आप कमिटमेंट के साथ आगे बढ़ेंगे, आप खुद में एनर्जी का एक विशाल भंडार भी महसूस करेंगे। आपके भीतर का जो एनर्जी का पूल है वो आपको दौड़ाएगा, नए नए आइडिया देगा, नई ऊंचाई पर ले पहुंचाएगा। और एक बात को आपको ध्यान में रखना चाहिए, आज हम जो भी हैं, जहां भी पहुंचे हैं, थोड़ा मन को पूछ लेना, क्या इसलिए आप पहुंचे हैं कि आप अच्छे मार्क्स ले आए थे? क्या इसलिए पहुंचे हैं कि आपके मां बाप के पास पैसे बहुत थे? क्या इसलिए पहुंचे हैं कि आपके पास प्रतिभा थी? ठीक है, इन सारी बातों का योगदान होगा, लेकिन अगर ये सोच है तो ये सोच बहुत अधूरी है। आज हम जहां भी हैं, जो भी है, हमसे ज्यादा हमारे अगल बगल के लोगों का योगदान है, समाज का योगदान है, देश का योगदान है, देश के गरीब से गरीब का योगदान है, तब जाकर मैं आज यहां पहुंचा हूं। कभी कभी हमें इसका एहसास ही नहीं होता है। आज भी जिस यूनिवर्सिटी में, उसे बनाने में कितने ही मजदूर भाई बहनों ने अपना पसीना बनाया होगा, कितने ही मध्यम वर्गीय परिवारों ने अपना टैक्स दिया होगा, तब जाकर के ये यूनिवर्सिटी बनी होगी, इस यूनिवर्सिटी में आपकी पढ़ाई होगी है। ऐसे कई लोग होंगे जिनके नाम का आपको पता भी नहीं होगा, लेकिन उनका भी आपकी जिंदगी में कुछ न कुछ योगदान है। हमें हमेशा यह एहसास होना चाहिए कि हम उन लोगों के भी ऋणी हैं, हम पर उनका भी कर्ज है। हमें समाज ने, देश ने यहां तक पहुंचाया है, इसलिए हमें भी संकल्प लेना होगा कि हम भी देश को का जो ऋण हम पर है, उस ऋण को मैं उतारूंगा, मैं उसे समाज को वापस करूंगा। साथियों, मानव जीवन के लिए गति और प्रगति अनिवार्य है, साथ साथ हमें भावी पीढ़ी के लिए प्रकृति और पर्यावरण की रक्षा करना भी उतना ही आवश्यक है। जैसे क्लीन एनर्जी उज्जवल भविष्य की एक आशा है, जैसे
भविष्य के लिए, प्रकृति के लिए, पर्यावरण के लिए, विकास के लिए क्लीन एनर्जी की बात होती है, वैसे ही जीवन में भी दो बातें जरूरी है। मैं आपको उपदेश नहीं दे रहा हूं, अपने अनुभव से बताता हूं। दो बातें बहुत जरूरी है, एक क्लीन स्लेट और दूसरा क्लीन हार्ट। हम अक्सर सुनते हैं, आप भी बोलते होंगे, आप भी सुनते होंगे, छोड़ो यार ये तो ऐसा ही है, छोड़ो यार कुछ नहीं होगा, अरे यार अपना क्या है, चलो एडजस्ट कर लो, चलो चलते चलो। कई बार लोग बोलते हैं कि देश में ये सब ऐसे ही चलेगा, हमारे यहां तो ऐसे ही होता रहा है। अरे भाई यही तो अपनी परंपरा है, ऐसे ही होना है। साथियों, ये सारी बातें हारे हुए मन की बातें हुई है, ये टूटे हुए मन की बातें होती है। एक प्रकार से जिसको जंग लग गए ऐसे मस्तिष्क से बातें होती है। ये सारी बातें कुछ लोगों के मन मस्तिष्क में चिपक जाती है, वो इसी अप्रोच के साथ हर काम करते हैं। लेकिन आज की जो पीढ़ी है, 21वीं सदी का जो युवा है, उसको एक क्लीन स्लेट के साथ, पूरी तरह क्लीन स्लेट के साथ आगे बढ़ना चाहिए। कुछ लोगों के मन में ये जो पत्थर की लकीर बनी हुई है कि कुछ बदलेगा नहीं, उस लकीर को क्लीन करना होगा, इसलिए क्लीन सेट। उसी प्रकार से क्लीन हार्ट, इसका अर्थ मुझे नहीं समझाना पड़ेगा। क्लीन हार्ट का मतलब ही है साफ नियत। साथियों, जब आप प्री कंसीव नोशन के साथ आगे बढ़ते हैं, तो किसी भी नई चीज के लिए दरवाजे आप खुद ही बंद कर देते हैं। साथियों, अभी से 20 साल पहले का समय था जब मैं पहली बार गुजरात का मुख्यमंत्री बना था। अनेक चुनौतियां थी, अनेक स्तर पर काम हो रहा था। अब मैं नया नया मुख्यमंत्री बना, मैं पहले दिल्ली में रहता था, अचानक मुझे गुजरात आना पड़ा, मेरे पास रहने के लिए तो कोई जगह नहीं थी, तो गांधीनगर के सर्किट हाउस में मैंने कमरा बुक कर लिया। अभी शपथ होना बाकी था, लेकिन तय हो चुका था मैं मुख्यमंत्री बनने जा रहा हूं, तो स्वाभाविक है लोग गुलदस्ते लेकर के आ जाते हैं, मिल जाते हैं, लोग मिलने आते थे। लेकिन जो भी आते थे वो बातचीत में अक्सर मुझे ये कहते थे कि मोदी जी, अब आप मुख्यमंत्री बन रहे हैं, एक काम जरूर कीजिए। करीब करीब 70-80% लोग यही बताए, क्या कहते थे आपको भी सुनकर के आश्चर्य होगा, वो कहते थे कि मोदी जी कुछ भी कीजिए, कम से कम शाम को खाना खाते समय बिजली मिले, इतना तो करिए। मैं कहता हूं 2001 में जब मैं मुख्यमंत्री बना, तब गुजरात के लोग मुझे मिलते थे, यही कहते थे, साहब कम से कम शाम को खाना खाते समय बिजली मिले, ऐसा कुछ करो ना। इससे आप सोच सकते हैं कि बिजली की क्या हालत थी उस समय। और मैं भी जिस तरह के परिवार से आता हूं, मुझे भी ये पता, अच्छी तरह पता था कि बिजली का होना और न होना कितना महत्व रखता है। मैंने सोचा कि भाई लोगों की समस्या का कोई परमानेंट सॉल्यूशन है क्या, और मैं अफसरों से बात कर रहा था, चर्चाएं कर रहा था, लेकिन वही, अरे भाई ये तो ऐसे ही है, हमारे पास बिजली जितनी है तो हम ऐसा ही कर सकते हैं, जब ज्यादा बिजली पैदा करेंगे तब देखेंगे, यही जवाब आते थे। मैंने कहा भाई एक गिवन सिचुएशन में कोई सॉल्यूशन है क्या। अब ईश्वर कृपा से एक विचार मन में आया स्थितियों को देखते हुए, मैंने कहा भाई एक काम कर सकते हैं क्या,
जो एग्रीकल्चर फीडर हैं वो और जो डोमेस्टिक फीडर हैं, क्या हम दोनों को अलग कर सकते हैं क्या? एग्रीकल्चर, क्योंकि लोग एक ऐसी हवा बना के बैठे थे कि साहब खेती के में बिजली का चोरी होता है, डिकना होता है, फलाना होता है, भांति भांति की बातें मैं सुनता था। अब मैं वैसे नया था तो मुझे हर बात थोड़ा समझाने में भी दिक्कत भी रहती थी, क्योंकि ये बड़े बड़े बाबू लोग बात समझेंगे कि नहीं समझेंगे। और मैं कहता था भाई ये दो फीडर हम अलग करें तो कैसा? कोई सहमत नहीं हुआ, क्योंकि प्री कंसीव्ड नोशन था, ये नहीं हो सकता है। कुछ लोगों ने मुंह पे भी कह दिया कि साहब ये तो संभव नहीं है, ये तो इम्पॉसिबल है। किसी ने आर्थिक स्थिति नहीं है, किसी ने कहा बिजली नहीं है, किसी ने कहा ये व्यवस्था कैसे है, सब चलता रहा। आप हैरान हो जाएंगे, इसके लिए जो फाइलें चली वो फाइलों का मुझे लगता है वजन भी 5-7-10 किलो तक शायद पहुंच गया होगा। और हर बार हर अफसर नेगेटिव लिखता था, हर कोई। अब मैं लगा रहा था कि कुछ करना है मुझे। इसके बाद मैंने एक सेकंड ऑप्शन शुरू किया कि मैंने कहा ये अफसरों के साथ और इसके जो बनी हुई बनी आई मैं कुछ भी कहने जाऊंगा पता नहीं। तो मैंने एक उत्तर गुजरात में एक सोसाइटी थी जिनके साथ 45 गांव जुड़े थे, उनको बुलाया। मैंने कहा भाई एक मेरा ये सपना है कि आप कर सकते हैं क्या? तो उनका साहब हमको सोच ले दीजिए। मैंने कहा इंजीनियर वगैरह की मदद लीजिए, मेरी इतनी इच्छा है कि 45 गांवों में जो बिजली जाती है वहाँ मैं एग्रीकल्चर और डोमेस्टिक को फीडर अलग करना चाहता हूँ। तो दोबारा आए, उन्होंने कहा साहब हमें कोई मदद की जरूरत नहीं, हमें 10 करोड़ रुपया इस पर खर्च करने की भारत सरकार गुजरात सरकार हमें मंजूरी दे दे, जो कोऑपरेटिव सोसाइटी के रूल्स रेगुलेशन होते हैं उसमें थोड़ी मदद करिए। मैंने कहा ये मेरी जिम्मेवारी, हमने परमिशन दिया। उन्होंने ये काम शुरू किया, मैंने इंजीनियरों को जरा आग्रह से किया भाई जरा करिए इस काम को। और उन 45 गांवों में डोमेस्टिक फीडर और एग्रीकल्चर फीडर को अलग किया। परिणाम ये आया कि खेती में जितना समय बिजली देनी थी देते थे, वो अलग टाइम था। घरों में 24 घंटे बिजली पहुंचने लगी। और फिर मैंने एजुकेशन यूनिवर्सिटियों की मदद से थोड़ा नौजवानों को भेज करके उसका जरा थर्ड पार्टी असेसमेंट करवाया। आप हैरान हो जाएंगे, जो इस गुजरात में रात को खाने समय बिजली मिलना भी मुश्किल था, 24 घंटे बिजली मिली, लेकिन इसके साथ एक इकोनॉमी शुरू हुई। टेलर भी अपना जो स्विंग मशीन था उसको अब पैर से नहीं इलेक्ट्रिक मशीन से चलाने लगा, धोबी भी इलेक्ट्रिक इसी उपयोग करने लगा, किचन में भी बहुत सारी इलेक्ट्रिक चीजें आने लग गई, लोग एसी खरीदने लगे, पंखा खरीदने लगे, टीवी खरीदने लगे, एक जीवन बदलना शुरू हो गया। सरकार की इनकम में भी बढ़ोतरी हुई। इस प्रयोग ने हमारे सभी उस समय के अफसरों के दिमाग को बदला। आखिर का निर्णय हुआ कि ये रास्ता सही है और पूरे गुजरात में 1000 दिन का कार्यक्रम बनाया। 1000 दिन में एग्रीकल्चर फीडर और डोमेस्टिक फीडर अलग किए जाएंगे और 1000 दिन के भीतर भीतर सारे गुजरात में 24 घंटे घरों में बिजली पहुंचना संभव हुआ। अगर मैंने वो प्री कंसीव नोशन को पकड़ा होता तो ये नहीं होता। क्लीन सेट स्लेट था मेरा, नए सिरे से मैं सोचता था और उसी का परिणाम हुआ। साथियों एक बात मान के चलिए, रिस्ट्रिक्शन डू नॉट मैटर, योर रिस्पॉन्स मैटर्स। मैं आपको एक और उदाहरण देता हूं, ये मैं कोई अपनी वाहवाही करने के लिए नहीं कह रहा हूं, लेकिन कभी ध्यान में आता है कि हम किस प्रकार से बदलाव ला सकते हैं। गुजरात पहला राज्य था जिसने अपने स्तर पर सोलार पॉलिसी बनाई। तब ये बात आई थी कि सोलार बिजली की कीमत प्रति यूनिट 12-13 रुपया तक जाएगी। ये कीमत उस समय के हिसाब से बहुत कम थी, क्योंकि थर्मल की जो बिजली थी वो 2-2.5-3 रुपये तक मिल जाती थी। वही बिजली अगर 13 रुपया, अब आप जानते हैं आजकल जिस प्रकार से हो हल्ला करने की फैशन है, हर चीज में नुक्स निकालने की फैशन है, उस समय तो
और मेरे लिए तो बड़ी परेशानियां रहती थी। अब मेरे सामने विषय आया कि साहब ये तो बहुत बड़ा तूफान खड़ा हो जाएगा, कहां 2 रुपये 3 रुपये वाली बिजली और कहां 12-13 रुपये बिजली वाले हैं। लेकिन साथियों, मेरे सामने एक ऐसा पल था कि मुझे मेरी प्रतिष्ठा की चिंता करनी कि मेरे भावी पीढ़ी की चिंता करना। मुझे मालूम था कि ये इस प्रकार के निर्णय की मीडिया में बहुत धुलाई होगी, भांति भांति के करप्शन के आरोप लगेंगे, बहुत कुछ होगा। लेकिन मैं क्लीन हार्ट था, मैं जेन्युइनली मानता था कि हमें कुछ न कुछ तो लाइफस्टाइल बदलने के लिए करना पड़ेगा। आखिरकार हमने फैसला लिया, सोलार एनर्जी की तरफ जाने का फैसला लिया और हमने ईमानदारी के साथ ये निर्णय किया, उज्जवल भविष्य के लिए किया, एक विजन के साथ किया। गुजरात में सोलार प्लांट की शुरुआत हुई, बहुत बड़ी मात्रा में हुई। लेकिन उसी समय जब गुजरात ने पॉलिसी बनाई तो भारत सरकार ने भी फुल स्टॉप कॉमा के साथ वही पॉलिसी उस समय बनाई। जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था, आपको मालूम है वहां दिल्ली में किसकी सरकार थी, उन्होंने बनाई। लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने 18-19 रुपया दाम तय किया। अब हमारे अफसर आए, बोले साहब ये हम 12-13 देंगे, ये 18-19 देंगे तो हमारे यहाँ कौन आएगा। मैंने कहा बिल्कुल नहीं, मैं 12-13 पर ही टिका रहूंगा, 18-19 की मैं देने को तैयार नहीं हूं। लेकिन हम डेवलपमेंट के लिए एक ऐसा इकोसिस्टम देंगे, ट्रांसपेरेंसी देंगे, स्पीड करेंगे, दुनिया हमारे यहां आएगी, एक अच्छे गवर्नेंस के मॉडल के साथ आगे बढ़ेंगे। और दोस्तों, आज देख रहे हैं आप कि गुजरात ने जो सोलार का इनिशिएटिव लिया, आज गुजरात सोलर पावर जनरेशन में कहां पहुंचा है वो आपके सामने साक्षी हैं। और आप स्वयं यूनिवर्सिटी आज एक काम को आगे बढ़ाने के लिए आगे आए हैं। जो 12-13 रुपये से शुरू हुआ था वो पूरे देश में सोलार एक मूवमेंट बन गया। और यहां आने के बाद तो मैंने इंटरनेशनल सोलार अलायंस आइसा एक ऐसी संस्था का निर्माण किया है जिसमें दुनिया के करीब 80-85 देश उसके मेंबर बन गए हैं और पूरे दुनिया में मूवमेंट का कारण बन गए हैं। लेकिन ये कन्विक्शन, क्लीन हार्ट के साथ कन्विक्शन, उसका ये परिणाम है कि आज हिंदुस्तान सोलार के अंदर बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। आज प्रति यूनिट कीमत 12-13 से कम होकर के 2 रुपये से भी कम पहुंच गई है। आज देश की भी एक प्रमुख प्राथमिकता सोलर पावर बन गया है और हमने 2022 तक 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी के लिए निर्णय संकल्प किया हुआ है और मुझे विश्वास है कि हम 2022 के पहले इसको पूरा कर लेंगे और 2030 तक रिन्यूएबल एनर्जी का हमारा लक्ष्य है 450 गीगावाट, बहुत बड़ा लक्ष्य है, ये भी समय से पहले पूरा होगा, ये मेरा विश्वास है। देयर इज नो सच थिंग एट कैन नॉट हैपन, देयर इज आइदर आई विल मेक इट हैपन और आई विल नॉट मेक इट हैपन। ये विश्वास आपको हमेशा काम आएगा। साथियों, बदलाव चाहे खुद में करना हो या दुनिया में करना हो, बदलाव कभी एक दिन, एक हफ्ते या एक साल में नहीं होता। बदलाव के लिए थोड़ा ही प्रयास, लेकिन थोड़ा थोड़ा निरंतर प्रयास, लगातार सस्टेन हमें हर दिन करता पड़ता है। नियमित होकर किए गए छोटे छोटे काम बहुत बड़े बदलाव लाते हैं। अब जैसे कि आप अगर हर दिन कम से कम 20 मिनट कुछ नया पढ़ने का या सीखने की आदत डाल सकते हैं, इसी तरह आप ये भी सोच सकते हैं कि क्यों ना हर दिन 20 मिनट कुछ नया सीखने के लिए डेडिकेट किए जाए। एक दिन में अगर आप देखोगे तो ये केवल 20 मिनट की ही बात होगी, लेकिन यही 20 मिनट एक साल में 120 घंटे बराबर हो जाएंगे। ये 120 घंटों का प्रयास आपके भीतर कितना बड़ा बदलाव कर देगा, ये महसूस करके
आप खुद भी हैरान हो जाएंगे। साथियों, आपने क्रिकेट में भी देखा होगा, जब किसी टीम को बहुत बड़ा टारगेट चेज करना होता है तो वो ये नहीं सोचती कि उसे टोटल कितने रन बनाने हैं, बैट्समैन ये सोचते हैं कि उसे हर ओवर में कितने रन बनाने चाहिए। यही मंत्र फाइनेंशियल प्लानिंग में भी बहुत लोग लेकर चलते हैं। हर महीने 5,000 रुपये जमा करते हैं और 2 साल में 1 लाख से ज्यादा रुपये इकट्ठा कर हो जाता है। इसी तरह से सतत प्रयास, सस्टेन एफर्ट्स आपके अंदर वो कैपेबिलिटीज बिल्ड कर देते हैं जिसका असर शॉर्ट टर्म में तो नहीं दिखता लेकिन लॉन्ग रन में ये बहुत बड़ी आपकी अमानत बन जाता है, बहुत बड़ी शक्ति बन जाता है। राष्ट्रीय स्तर पर जब देश भी ऐसे ही सस्टेन एफर्ट्स के साथ चलता है तो उसके भी ऐसे ही परिणाम होते हैं। उदाहरण के तौर पर स्वच्छ भारत अभियान को ही लीजिए। हम सफाई के बारे में केवल गांधी जयंती पर, केवल अक्टूबर में ही नहीं होते लेकिन हम हर दिन इसके लिए प्रयास करते हैं। मैंने भी 2014 से लेकर 2019 के बीच लगभग मन की बात में हर कार्यक्रम में सफाई को लेकर लगातार देशवासियों से चर्चा की है, बातचीत की है, उनसे आग्रह भी किया है। हर बार अलग अलग मुद्दों पर बात, थोड़ी थोड़ी बात होती रही लेकिन लाखों करोड़ लोगों के छोटे छोटे प्रयासों से स्वच्छ भारत एक जन आंदोलन बन गया। सस्टेन एफर्ट्स का यही प्रभाव होता है, ऐसे ही परिणाम आते हैं। साथियों, 21वीं सदी में दुनिया की आशाएं और अपेक्षाएं भारत से है और भारत की आशा और अपेक्षा आपके साथ जुड़ी है। मैं फिर कहता हूं, आपके साथ जुड़ी है। हमें तेज गति से चलना ही होगा, आगे बढ़ना ही होगा। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने अंत्योदय का विजन दिया, नेशन फर्स्ट की जिन सिद्धांतों को लेकर के वो चले, हमें मिलकर उन्हें और मजबूत करना है। हमारा हर काम राष्ट्र के काम हो, इसी भावना के साथ हमें आगे बढ़ना है। मैं एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत बधाई और उज्जवल भविष्य के लिए अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। आओ जो थैंक यू ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर फॉर योर मोटिवेटिंग, एनर्जाइजिंग एंड ब्रिलियंट एड्रेस। आई वुड लाइक टू प्लेस माई डीपेस्ट ग्रेटिट्यूड्स ऑन बिहाफ ऑफ द बोर्ड ऑफ PDPU एंड द एंटायर फैकल्टी एंड द स्टूडेंट कम्युनिटी टू आर मोस्ट ऑनरेबल एंड लोकप्रिय प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र भाई मोदी जी फॉर हिज इंस्पायरिंग एड्रेस एंड फॉर हिज फोरसाइट एंड कंटिन्यूड सपोर्ट एंड गाइडेंस इन नर्चरिंग PDPU. आई वुड ऑल्सो लाइक टू थैंक आवर पॉपुलर चीफ मिनिस्टर श्री विजय भाई रूपानी एंड ऑनरेबल मिनिस्टर श्री भूपेंद्र सिंह जी चुडासमा फॉर स्पेयरिंग देयर वैल्यूएबल टाइम एंड ग्रेसिंग टूडेज इवेंट एंड गाइडिंग अस एंड देयर कंटिन्यूस सपोर्ट टू PDPU ओवर द ईयर्स। थैंक यू। Prime Minister Narendra Modi gracing the 8th convocation of Pandit Deendayal Petroleum University there through video conferencing. Speaking at the convocation ceremony, the Prime Minister stressed that the country is getting industry-ready graduates from the PDPU University. And leaving its footprint not only in India but also in the world. He advised the university thinkers to take the idea of petroleum footprint forward and looking at making it an industry or an energy-based university. The Prime Minister urged the youth to have a purpose in life and firmly believes the potential youth hold is far greater than the present-day challenges. He took the youth down memory lane.